हेलो एवरीवन, दिस इज़ मी कोको। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की मेरी वीडियो का थीम है हिकअप्स चैलेंज और स्पाइसी नूडल्स चैलेंज। हिकअप चैलेंज के लिए मैंने क्या किया है कि एक्स्ट्रा जो स्पाइसी नूडल्स हैं वो रेडी किए हैं, क्योंकि जो हिकअप्स हैं मोस्टली हॉट और स्पाइसी फूड खाने से स्टार्ट होती हैं। चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि मेरा हिकअप जो चैलेंज है कामयाब होता है या फेल होता है। मेरे कमेंट सेक्शन में हिकअप चैलेंज की सजेशन आई होती है, इसलिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, कमेंट भी कर देगा। गरम फूड वैसे मैं खा नहीं सकती, देखती हूँ। अगर आपके पास भी कोई सजेशन हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। हिकअप स्टार्ट होना और मेरी आंखों में आंसू आना शुरू हो गए हैं। जो मेरी हरकतें हैं ना, मुझे लगता है ये चैलेंज जो है फेल ही होगा। कब से पता नहीं। भूल गई, मेरे हाथ पे मिर्ची लगी थी, मैंने आँख को लगा लिया। हिकअप्स का पता नहीं, आँख से पानी और थोड़ी थोड़ी कफ स्टार्ट हो गई है। ये नूडल्स तो मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन ये खाना मुश्किल है। खा तो लिए, आज मैंने फर्स्ट टाइम ये नूडल्स ख़त्म किया। मैं वैसे भी खा रही हूँ, अगर अपनी डेली लाइफ में भी पूरा पैक नहीं ख़त्म कर सकती मैं, लेकिन वीडियो में मैंने कर लिया चैलेंज के लिए। हिकअप्स तो नहीं हुए मुझे, शायद मैं स्पाइसी वो टॉलरेंट हूँ, इसलिए आँखों में जलन हो रही है, इसलिए हिकअप्स वाला चैलेंज तो मेरा फेल हो गया। लेकिन वीडियो बना के मज़ा आया। अगर आपको वीडियो देख के मज़ा आया हो, चैनल वीडियो को लाइक करना और कमेंट करना मत भूलिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा। मिलती हूँ अगली वीडियो में किसी और फूड चैलेंज के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।